हमिंगबर्ड एक छोटे आकार के पक्षी हैं जिनके रंग बिरंगे पंख और तेज उड़ान उन्हें विशेष बनाती है। यह भिन-भिनाने की आवाज निकालती हैं, इसीलिए इन्हें गुंजन पक्षी कहा जाता है। इस प्रजाति को ट्रोकिलिडी कहते हैं। इस कुल की सबसे बड़ी पक्षी 23 सेंटीमीटर लंबी होती है, जिसका भार 18 से 24 ग्राम के बीच होता है। इनकी लगभग 360 प्रजातियां पाई जाती हैं। इनके पंख 10 से लेकर 80 बार प्रति सेकंड आगे पीछे होते हैं। यह कनाडा और दक्षिण अमेरिका के अलग-अलग क्षेत्रों में पाया जा सकता है। इनका खाना फूलों का रस, अंडे और छोटे कीटाणु होते हैं। ऐसी ही दिलचस्प जानकारियों के लिए जीके एंड फैक्ट्स चैनल को सब्सक्राइब करें। अगली वीडियो के लिए अपनी पसंद बताएं कि कौन से जीव के बारे में जानना चाहेंगे।